Today I'm making veggie semolina pancake for my baby. मेरी बेबी को बहुत पसंद है और बनाना भी बहुत इजी है. आपको सेमोलिना चाहिए. 2 चम्मच आप सेमोलिना ऐड कीजिए और उसमें कर्ड ऐड कर दीजिए. सॉल्ट थोड़ा सा क्यूमिन पाउडर एंड वेजिस अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं जो आपके बेबी को पसंद हो. मैंने एक होल कैरेट एंड थोड़े से मटर डाले हैं एंड देन अच्छे से मिक्स करके इसमें मैंने थोड़े से घी में जीरे का तड़का लगाया है जो कि टेस्ट और भी टेस्टी हो जाता है. एंड आप अपने हिसाब से देख सकते हैं वेजिस जो भी आपको डालनी है, आपका बेबी जो भी खाता है. और नॉन स्टिक पैन में आप अच्छे से इसको कुक करके अपने बेबी को सर्व कीजिए. मेरा बेबी खुश होकर खाता है, मैं भी खाती हूँ. And if you like my videos, please like and share and subscribe. Thank you so much. Bye bye.